हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो कैसे हैं आप लोग? आई होप यू ऑल आर वेल एंड गुड। सो फ्रेंड्स, इट्स बीइंग टू लॉन्ग दैट देयर इज़ नो वीडियो ऑन माय चैनल। दिस इज़ बिकॉज आई वाज टू बिजी नाउअडेज, तो इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाया। पेरेंट्स ने बोला कि नई स्कूटी लेते हैं, तो मैंने बोला कि भाई नई क्यों लेनी है जब ये सही है। तो उन्होंने कहा कि इसकी कंडीशन बहुत ख़राब है। Then I said, give me some time to restore it. I will restore it. फिर उसके बाद मैं इसको दिल्ली से राजस्थान ड्राइव करके लाया। जब मैं यहाँ पहुँचा, फिर मैंने सोचा कि इसको अभी डिसमेंटल करते हैं। उसके बाद मैंने इसको रात को ही डिसमेंटल कर दिया फर्स्ट डे, क्योंकि एक्साइटमेंट थी। सो दिस इज़ माई फर्स्ट टाइम ऑल्सो, दैट्स वाई। एंड और कुछ ऐसी कंडीशन थी जब मैं यहाँ इसको लाया, पूरा आगे से मतलब एकदम ख़राब हो रखी थी। और ये नंबर प्लेट आप देख रहे हैं, नीचे मड गार्ड भी पूरा जंग लगा हुआ था। और नीचे से कंडीशन इतनी ख़राब, मतलब कि इसको देखते ही ऐसा कर रहा था कि ये तो कबाड़ हो गई है। फिर जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें मतलब कि पीछे का जो पैनल था, इस पर भी पूरा डेंट, स्क्रैचेस, जंग आ रखा था। पीछे की नंबर प्लेट ख़राब, सब कुछ। इसमें कोई कंडीशन ऐसी नहीं थी कि जहाँ से ठीक हो। एंड सीट कवर देखो कैसा है, इवन मीटर का ग्लास भी टूटा हुआ था। फिर यार इसको देखने के बाद किसका मन नहीं करेगा कि यार ये नई ले लेते हैं, काफ़ी ख़राब हो चुकी है। ये देखिए नीचे से कैसी, मतलब कितनी गंदी। आप ये जो स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये डिसमेंटल करने की बाद की वीडियो है। तो मैंने डिसमेंटल करते टाइम वीडियो नहीं बनाई, क्योंकि एक्साइटमेंट के चक्कर में मैं भूल गया। और फिर कैमरा होल्ड करना है, एंड इट्स वेरी डिफ़िकल्ट टास्क। कुछ पार्ट थे जो मैंने रीपेंट करवाए, जो कि आपको दिख रहे होंगे। एंड 2 पार्ट्स विच आई गॉट रिप्लेस, एंड दैट इज़ टॉप पैनल एंड बॉटम पैनल। उसके बाद मैंने इसको रीअसेंबल स्टार्ट किया, एंड देन अभी आप देखेंगे रीअसेंबल की वीडियो। जो प्लास्टिक पार्ट हैं, इन्हें मैं पेंट नहीं करवाने वाला, कैंसिल कर दिया वो प्रोग्राम। अब इन पे मैं करूँगा डीजल वॉश, और उसके बाद इसको सूखने देंगे। फिर उसके बाद इस पे क्या करेंगे कि इसको धो के अच्छे से और इस पे पॉलिश कर दूँगा, तो फिर ये दोबारा से नए हो जाएंगे। क्योंकि इनके ये पार्ट्स सब सही थे, बस धूप में खड़े होने की वजह से थोड़े वाइट पड़ गए। इन पे कभी पॉलिश नहीं लगी, इस वजह से। कुछ पार्ट हैं जो कि टीवीएस की तरफ से मेरे पास आ चुके हैं, और ये रहा बॉक्स। अब इसके अंदर देखते हैं क्या है। ऑयल, एयर फिल्टर, ये रियर ब्रेक वायर, ये बेल्ट है जो कि कट चुकी है, मैं आपको दिखाऊंगा अभी। ये ब्रेक शू पीछे के, एंड दिस इज़ हॉर्न स्विच। एंड ये 3 स्विच और हैं इसमें, जैसे कि सेल्फ का, और ये है मूवेबल रोलर, एंड दिस इज़ स्पार्क प्लग। एंड नाउ आई एम गोइंग टू क्लीन दिस विद द हेल्प ऑफ पेट्रोल, बिकॉज जो इसमें डस्ट पार्टिकल्स हैं, अगर आप उनको पेट्रोल से साफ़ कर देते हो तो ये एकदम क्लीन हो जाएगा, और डस्ट पार्टिकल्स जो हैं वो सारे बाहर आ जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये अच्छी तरह क्लीन हो चुका है। ये इसकी बेल्ट थी जो कि फट चुकी थी, आप देख सकते हैं इसकी कंडीशन। और ये जगह जगह से बीच में टूटी हुई है, तो ये आप इस कंडीशन में हो तो चेंज कर दें। जो आप ये वीडियो देखेंगे, ये देखेंगे टाइम स्लैप में। सो लेट्स गेट स्टार्टेड।
ऑलमोस्ट हाफ वर्क कंप्लीट हो चुका है अभी तक। Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah, likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things. Gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can fucking try me. If you wanna hate me, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent, and it's only a percent. I'm gonna take shots, if I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can try me. If you wanna hate bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can fucking try me. If you wanna hate me, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world can do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love. बताएं कमेंट सेक्शन में, और स्कूटी फाइनल होने के बाद कैसी दिख रही थी ये भी बताना। फाइनल शॉट्स अभी इसके बाकी हैं, सो वो भी आप देख लीजिए कैसी ये रोड पे आने के बाद दिख रही थी। ऐसी दिख रही थी टीवीएस जुपिटर। कुछ लोगों ने मुझे बोला कि ये नई ले ली क्या है, बोला कि नहीं भाई यही वही पुरानी है, इसको मैंने रिस्टोर किया है। लोगों को काफ़ी अच्छी लगी, उन्होंने फीडबैक दिया। आप भी नीचे कमेंट में
बता दें आपको ये स्कूटी कैसी लगी। एंड डू सब्सक्राइब, लाइक, शेयर एंड कमेंट। मिलते हैं जल्दी अगली वीडियो में। जितना जल्दी हो सकता है मैं दोबारा नई वीडियो बनाऊँगा, और हो सकता है अभी कहीं पे घूमने भी जाऊँ। सो तब तक के लिए बाय।